कासगंज में काफी सारे मीडिया कवरेज हो चुका था, लेकिन अभी एक सेक्शन ऑफ मीडिया का जो रवैया रहा है, जिस तरीके से वो एकदम सोची समझी तरीके से एक नैरेटिव चलाते हैं, कि अभी हम देखते हैं कि साजिशें जो रचती है, जो हेट मॉन्गरिंग होती है, जो अफवाहें फैलती है, वो मीडिया के थ्रू ही फैल रहा है। सच्चाई क्या है कासगंज में, लोगों के अंदर किस तरीके का अभी दहशत है, क्या सिचुएशन है, ये समझने के लिए ही हम कासगंज गए थे। पुलिस का जो इसमें पूरे चीज़ में भूमिका है वो बहुत ही प्रॉब्लमेटिक है, उस पर भी हम विस्तार में आपको बताएंगे। द पैटर्न दैट इज देयर इन द अरेस्ट, द पैटर्न दैट इज देयर इन द पुलिस इन्वेस्टिगेशन, ऑल दैट वी वॉन्ट टू टॉक अबाउट। द वायलेंस स्टार्टेड ऑन 26th लेटर व्हेन द सेम ग्रुप लेफ्ट देयर मोटरसाइकिल्स and moved to other areas, allegedly firing shots, during the course of which Chandan Gupta was also killed. Till this point, no one knows how Chandan Gupta was killed, what bullets were used, who are the people who killed him. Till now, most of the people we spoke to across the communities, even the cops, do not seem to know where he was actually shot. And there's a lane which is very close to the house of Salim, who has been the first accused, along with other 20 accused. Another one, Mr. Rahat Qureshi, has been arrested, I presume, on Saturday. To see that Salim's house is at a long distance, and you can see that you do not know where exactly Chandan was shot. He has been shot in the on the forearm here. And the nature of the bullet injury, etc., will be awaited with the postmortem report. So even Salim, who has been arrested, is not in the dock till now, because nobody knows. There is no forensic evidence or any other eyewitness evidence which shows that Salim is one of the persons who shot him. Many shops were not burnt because they had close proximity to the walls of Hindu shops. So they were all the 27 shops which were burnt, and two masjids, they were all Muslim shops. And this was told to us by neighbors, by Hindu traders and Hindu neighbors, where so much of bad blood has been generated. And when Muslim community have been pushed to the wall, so much so they could not even enter the police station, so much so they were made to run around from pillar to post again and again just to lodge an FIR that their shop had been burned or a masjid has been burned. Many, many people have fled the place. A lot of youngsters have fled the place. That demographic count has still not been measured. This is without naming any organization or political party, I would say this is a classic case of social engineering, whereby you create hate and violence where already a beautiful narrative of friendship, brotherhood and shared community spaces are there. So you create a fissure and make an electoral kind of a rupture there, so that votes are polarized in the future. Electorally people are polarized, and emotionally and mentally a feeling of hatred and vengeance, you know, permeates the atmosphere. And fear. Fear is also a very key factor, because if you feel fear, then you get together in community and get ghettoized, and then some rabble-rousers will come and give you that kind of nationalism or that kind of religious nationalism, which was earlier not necessary because everyone were close to each other, everyone had their own narratives. Kasganj was a united kind of a cultural and social entity, and it is very, very dangerous that such an experiment and diabolical experiment is being again regenerated after Saranpur and Muzaffarnagar and UP, and we can see the lurking shadows of certain masterminds who are specialists in this game. पहले भी हमारे देश में दंगे होते रहे हैं, दंगों का इतिहास हमारे यहाँ ब्रिटिश हुकूमत के दौरान शुरू हुआ, इसके पहले दंगों का कोई इतिहास आमतौर पे इतिहासकारों को नहीं मिलता, लेकिन पहले के दंगों में होता ये था कि जो सियासी दल हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जो बड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो स्टैंड लेते थे, वो ये नहीं देखते थे कि मेजॉरिटी कम्युनिटी या माइनॉरिटी कम्युनिटी कौन है और नेता किस पार्टी के हैं, कि इस वक्त जब माइनॉरिटी कम्युनिटीज पर अटैक हो रहे हैं, जब उनको निशाना साधा जा रहा है, तो इस दौरान जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, ज्यादातर की बात मैं कर रहा हूं, जो खासकर बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, वो इस नाते नहीं बोल पा रही हैं, सच बोल नहीं पा रही हैं कि भाई इससे कहीं आपको माइनॉरिटी अपीजमेंट या आपको हिंदुत्व जो है उससे आपको अलग ना कर लिया जाए। तो इसीलिए बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी सॉफ्ट हिंदुत्व का लाइन लेने सिलसिले में या लाइन लेते हुए एक अजीब किस्म का स्टैंड ले रही हैं, जिससे कि हमारी डेमोक्रेसी पर बहुत बड़ा खतरा पैदा हो गया है। अब उत्तर प्रदेश का
एक बड़ा पुलिस अधिकारी, कोई कांस्टेबल नहीं, कोई दारोगा नहीं, कोई सब इंस्पेक्टर नहीं, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस लेवल का आदमी एक खुलेआम सभा में संकल्प ले रहा है विश्व हिंदू परिषद या इस तरह के सेपरेट ऑर्गेनाइजेशन या बजरंग दल के साथ कि वो मंदिर बनाने का हम प्रण करते हैं। और आज तक उस डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस लेवल के ऑफिसर के खिलाफ एक नोटिस तक, शो काज नोटिस भी नहीं गया। आप उस भाईचारे को भी खत्म कर रहे हैं जिसकी तरफ अमित सेन ने इशारा किया, क्योंकि कासगंज के लोगों में तो भाईचारा इतना ज्यादा दिखा, जो आपकी रिपोर्ट कहती है कि अगर आग लगी लोगों की दुकानों में तो हिंदू समाज के लोग आकर के आग बुझा रहे हैं। मेनस्ट्रीम मीडिया के बारे में मनोज्योत सरा ने कहा कि देखिए मेनस्ट्रीम मीडिया में जो खबरें आई, ठीक है रिपोर्ट हुई एक क्राइम के तौर पे, एक दंगे के तौर पे, लेकिन बहुत सारी चीजें जो नहीं कही गई हैं, जो मतलब ये कि आज तक ये नहीं चला कि चंदन नाम के जिस लड़के की वहां हत्या हुई है, जिसकी मौत हुई है, उसका हत्यारा कौन है। बहुत दिलचस्प बात है, न तो आपने पुलिस इन्वेस्टिगेशन में कहीं देखा, न तो कोई खोज पड़ताल में देखा, पिस्तौल जो पकड़ी गई उसकी गोलियों की और जो चंदन के हाथ में या उसके शरीर में गोलियां जो लगी हैं जिसकी वजह से उसकी मौत बताई गई है, उनका मिलान नहीं किया गया। अभी तक जितना लगभग अरेस्ट हुआ है, सब अरेस्ट नहीं है, डिटेन भी है बहुत लोग अरेस्ट भी है, बहुत लोगों के ऊपर केस थोपा जा रहा है, बहुत लोगों को छोड़ भी दिया जा रहा है, लेकिन ऑलमोस्ट 80 मुसलमान है, 40 के करीब हिंदू है। ठीक है कि आप देखिए 27 दुकानें जली, 27 के 27 मुसलमानों की है, दो मस्जिदों पे अटैक हुआ, एक चंदन गुप्ता का मौत हुआ है, अकरम और नौशाद को गोली लगी, अकरम पे अटैक हुआ है। नौशाद जो पिछले 26 इवनिंग से, 26 तारीख की शाम से अलीगढ़ मेडिकल कॉलेज में है, उससे कोई स्टेटमेंट तक लेने नहीं गया कि 26 को वायलेंस हुआ, 70 मोटरसाइकिलें पकड़ी गई, उन पे किसी पे कोई केस नहीं किया गया। तो ये अगर पूरा क्राइम है जो वो अभी तक हुआ, लेकिन आरोपी मुसलमान ऑलमोस्ट डबल है जो अरेस्ट हुआ है अब तक, हिंदू ऑलमोस्ट आधा है। यहाँ पे भी पुलिस का एक पक्षपात बहुत क्रूर रूप से सामने आता है।